तो हेलो गाइस, स्वागत है आपका हमारे आज के वीडियो में। तो आज हम हमारी बाइक का रेयर टायर चेंज करेंगे और फिर उसको लेने जाएंगे। हमने ऑनलाइन मंगाया था। तो चलिए बिना देरी की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले टायर खोलते हैं। तो गाइस, आप सोच रहे होंगे कि भाई आप बाइक क्यों नहीं ले जा रहे डायरेक्ट। तो मैं बाइक तो ले जाता, लेकिन टायर में ज़रा सी भी हवा नहीं भर पा रहे हैं और बाइक सही से चल नहीं पाएगी। और अगर ज़्यादा प्रेशर रहेगा टायर पे तो रिम हमारा बेंड हो सकता है। इसके लिए हम टायर खोल के ले जा रहे हैं। तो गाइस, पानी गिर रहा है और हम पानी में भिगते भिगते जाएंगे हमारा जेसी का टायर लेके। किधर गया टायर? ये रहा टायर। हम बाइक लेके जा सकते थे, लेकिन हो टायर में छेद हो गया। इसके लिए रिम पे डैमेज हो जाएगा करके हम टायर खोल के ले जा रहे हैं। तो चलिए मिलते हैं अब मार्केट में। तो गैस, ये आ गए हम हमारी खदान पे, मेरे बड़े भैया के पास पैसे लेने। और ये है हमारी खदान। हाँ, चल रही हमारी मशीन। और ये है हमारा डंपर। अभी बाकी के डंपर नहीं आए। तो चलिए जाते हैं भैया के पास पैसे मांगने के लिए। अरे पहलवा, धरना हर वक्त तो नहीं करवा तो यार। और गाइस, ये हमारा छोटा सेठ, मतलब घर का छोटा बेटा है। हम बड़े हैं फिर भी हम ड्राइवर है। और पापा ने इनको सेठ बना रखा है। ये सारी दौलत इनकी है अभी। और डंपर है उधर, और ट्रक है उधर, ट्राला है, तूफान है, एनजी तूफान। और ये रोज चलाते हैं शिफ्ट, मतलब इसको लेके चलाते हैं। और मेरे को 4 व्हीलर चलाते आते नहीं, इसके लिए मैं चलाता हूँ मेरी अपाचे।
तो चलो चलते हैं अब टायर फिटिंग कराने के लिए। ये है हमारे जेसी का टायर। गाइस टायर हमने फिट करा लिया और हम जा रहे हैं घर की ओर। तो गाइस फाइनली हम घर आ गए हैं और अब हमारे जैसे में टायर लगाते हैं नया वाला। ये रहे हमारे जैसी और ये है रहा इसका चप्पल। तो चलो फिटिंग स्टार्ट करते हैं। तो फाइनल गाइस टायर हमने लगा दिया और आप बाइक का लुक देख सकते हो पीछे से, क्या सेक्सी लग रही है भाई। टायर कितना चौड़ा लग रहा है ये देख सकते हो। हर एंगल से कितना हॉट लग रहा है। और आरसी की तो टेल लाइट ही खतरनाक है भाई, देख सकते हो आप टायर कितना औसम लग रहा है। तो चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकर सकर चैनल को सब्सक्राइब कर देना अगर चैनल पर नए हो तो। एक बार फिर देख लो गाइस लुक क्या लग रही है भाई। कमेंट करके आप जरूर बताना आपको लुक कैसा लग रहा है। हाँ वीडियो में थोड़ा ऐसा लगेगा लेकिन रियल लाइफ में ना बहुत औसम लग रहा है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में।